दोस्तों, क्या आपके फ्रिज में कंटिन्यू वाइब्रेशन झंझनाहट जैसे आवाज आती है? तो मैं इस वीडियो में गाइड करूंगा कि ये जो प्रॉब्लम है उसको कैसे आप बहुत सिंपल और सरल तरीके से बना पाएंगे। सबसे पहला पॉइंट देखिए कि फ्रिज को हम जहां पर रखे हैं वहां पर उसकी पैर के बीच कहीं पर कोई गैपिंग तो नहीं आ रही है, अनबैलेंस तो नहीं रखी हुई है। अगर गैपिंग आ रही होगी तो किसी चीज की पैकिंग लगाकर उस गैपिंग को भर दे, जिससे फ्रिज की वाइब्रेशन के कारण जो साउंड आती है वो नहीं आएगी। दूसरी पॉइंट देखेंगे कि फ्रिज के पीछे जो तार की जालियां लगी होती है, जब फ्रिज चलती है वाइब्रेशन से जालियां बॉडी पर ही टकराती है, जिसके कारण एक साउंड पैदा होता है। दोस्तों, हमें चेक करना है कि जाली कोई हिल तो नहीं रही है या लूज तो नहीं है। अगर लूज है या हिल रही तो उसको हमें ठीक करना है, ठीक से टाइट या फिट कर लेनी है। इससे उसकी जो साउंड है बिल्कुल ठीक हो जाएगी, बिल्कुल कम हो जाएगी। दोस्तों, इस तरह से आशा करता हूं कि मेरे इस वीडियो से थोड़ी सी जानकारी मिली हो। मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे फ्रिज से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ नई वीडियो में। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।